एक अकेला भैंसा एक हाथी के सामने कुछ भी नहीं है, लेकिन क्या एक हाथी 5 जंगली भैंसों को हरा पाएगा? इसे जानने के लिए पहले हम हाथी की पावर्स जान लेते हैं। हाथी का शरीर इतना शक्तिशाली होता है कि एक बार गांव के 60-70 लोग मिलकर भी इसे खींच नहीं पाए थे। हाथी अपने सूंड और दांत की मदद से हिप्पो और गेंडे को भी पीट डालता है। साथ ही हाथी अपनी सूंड की ताकत से एक पेड़ को भी उखाड़ देता है। इसका वेट 6000 केजी तक होता है, जिससे हाथी किसी को भी कुचल कर मार सकता है। इसलिए जब दो हाथी आपस में लड़ते हैं तो ऐसा लगता है कि पूरा जंगल हिल गया हो। तो अब जंगली भैंसे की बात करते हैं। ये अपनी सींग की ताकत से एक कार को भी पलटा सकता है। इसके सींगों का वार शेर और भालू की भी जान ले सकता है। इनका वेट 900 केजी और स्पीड 27 किलोमीटर पर आवर होता है, जो इसके वार को और भी खतरनाक बना देता है। और इनके सामने तो गांव के आम भैंसे कुछ भी नहीं है। मतलब साफ है, 5 भैंसे एक साथ मिलकर एक हाथी को बहुत नुकसान पहुंचा सकते हैं।